ये आदमी शेर को डांटते हुए उसके पंजे पर जोर से थप्पड़ मार देता है क्योंकि शेर ने गाड़ी का फ्लोर मैट फाड़ दिया था। हालांकि शेर ताकतवर था, लेकिन उसके सामने वो मासूम बनकर बैठा रहा क्योंकि उसे पता था अगर बदतमीजी की तो अगला थप्पड़ सीधा मुंह पर पड़ेगा। जब भी चिड़ियाघर के शेर आपस में लड़ते और जैसे ही आदमी आता सब सीधे हो जाते। लेकिन ये रिस्पेक्ट सिर्फ मार के डर से नहीं थी, बल्कि उस रिश्ते से थी जो सालों में बना था। ये आदमी चिड़ियाघर का पुराना डायरेक्टर था जो अपनी तनख्वाह का बड़ा हिस्सा इन शेरों की देखभाल पर खर्च कर देता। उसने इनकी परवरिश ऐसे की थी जैसे ये उसकी अपनी फैमिली का हिस्सा हो, और शायद इसीलिए आज भी ये सारे शेर उसकी रिस्पेक्ट